ओए लाडले, प्रेस जल गया क्या? घिस घिस के हाथ मत तोड़, नमक डाल और अपुन का ये स्लाइस पकड़ के रगड़ देख, प्लेट एकदम चमक जाएगी रे। ओए लाडले, सिंक जाम हो गया क्या? घबराना मत, गर्म पानी में नमक डाल, अपुन गंदगी घुलाकर रास्ता साफ कर दूंगा रे। ओए लाडले, सब्जी में तेल ज्यादा हो गया क्या? टेंशन मत ले, एक आइस क्यूब डाल दे, सारा एक्स्ट्रा तेल जमा करके ऊपर निकाल दूंगा रे। ओए लाडले, मुझे फ्रिज में ठूसोगे तो ऐसा ही काला पड़ जाऊंगा रे। अपुन को बाहर ही रख, तभी फ्रेश और मीठा रहूंगा रे। ओए लाडले, वीडियो काम की लगी ना तो शेयर कर दे रे और सेव भी कर ले, आगे काम आएगा रे।